ओए काम तो करने दे यार। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है उत्कर्ष और आज हम जा रहे हैं अनबॉक्सिंग करने इस ब्लेज स्टॉर्म गन की, जो कि है एक सॉफ्ट गन। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जाइए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसी बहुत सारी एक्साइटिंग वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। तो इसके बॉक्स पे जैसे कि आप देख सकते हो, जो अंदर गन है उसका डिजाइन यहाँ पे दिया गया है एंड यहाँ पे लिखा हुआ है कि इसके अंदर 10 पीसेज इंक्लूड करते हैं, जो कि सॉफ्ट बुलेट होती है। और आगे इसके अंदर इस टाइप का दिखाया हुआ है, मीन्स अगर किसी को हिट भी हुआ तो लगने वाली नहीं है, उस टाइप की गन है। एंड पीछे इसके अगर हम देखें तो पीछे ये जो पिक्टोरियल डिजाइन है उसमें दिखाया गया है कि हमें 1 बाय 1 लोड बुलेट्स करनी पड़ेंगी एंड हमारे को एक पीछे लेवर है उसको पुल करना पड़ेगा और ट्रिगर करके फायर करना पड़ेगा। तो बिना किसी देरी के हम इसको करते हैं अनबॉक्स। तो यहाँ पे लग रही है टेप, तो हमने टेप अपने नाखून से काट दी, ज़्यादा बड़े नहीं है, छोटे हैं नाखून मेरे। तो उसको फिर हमने ऐसे खोला, तो वाह, इसके अंदर हमारे को मिलता है ये 10 पीसेस बुलेट का ये पैक। इसके अंदर हमारे को जो 5 पीसेस मिलते हैं वो मिलते हैं वैक्यूम वाले, और जो 5 पीसेस मिलते हैं वो हिट वाले, मीन जिन पे से कुछ लगेगी नहीं और वो चुपकेंगे नहीं। वैक्यूम वाले क्या है कि चिपक जाएंगे। तो ये 10 पीसेस मिलते हैं और हमारे को मिलती है ये गन, ब्लेज स्टॉर्म गन, और हमारे को इसमें कुछ नहीं मिलता। तो इसके अंदर कहीं पे सेल वगैरह तो नहीं लगने फ्रेंड्स। इसके अंदर हमारे क्या है, यूँ ट्रिगर करना है एंड बस इसको शूट करना है, यूँ ऐसे पीछे करना है और शूट करना है। तो हम इसके ये बुलेट्स को खोलते हैं, इसमें से हम निकालते हैं ये वाली। इसके अंदर फ्रेंड्स अगर मैं बात आपको बताऊं तो इसमें नीचे आप 4 सर्कल्स देख रहे होंगे। ये बुलेट आपको लोड करने के लिए, मीन्स आप लोड कर सकते हो। मैं आपको बता देता हूँ, ये यहाँ से शूट नहीं करेगी, आपको एक बाय एक निकाल के यहाँ से ऊपर इसमें जो यहाँ पे इसका ये गोला है इसमें लगाना पड़ेगा और उसके बाद फिर वो आप शूट कर सकते हो। तो ये मैं लोड कर लेता हूँ, ये मैंने कर ली है लोड, और इसके अंदर जो फर्स्ट वाली है वैक्यूम वाली वो लगाता हूँ इसके अंदर। तो क्या आप तैयार हैं फ्रेंड्स। इसको हम शूट करने से पहले सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसकी बिल्डअप क्वालिटी की बात करूं तो इसकी बिल्डअप क्वालिटी प्लास्टिक की बहुत अच्छी है। एंड इसके ऊपर जो यहाँ पे हॉट फायर ये सब प्रिंटिंग है, ये स्क्रीन प्रिंटिंग टाइप है, ओवर द पीरियड ऑफ टाइम ये मिट जाएगा इस पे से। एंड इसकी क्वालिटी की बात बहुत अच्छी है, मीन्स अगर गिरने से 1-2 बार 3-4 बारी गिरने से टूटने वाली आसानी से नहीं है। तो अब बिना किसी देरी के हम करते हैं इसको लोड और हम करते हैं इसको शूट। तो करके देखें इसको शूट। अब इसको एक बार कैमरे के लेंस पे मारो। तू पागल है क्या? अरे एकदम जाके चिपक जाएगी। चल बराबर में मारूं तो 3D इफेक्ट आएगा। तो फ्रेंड्स इसको हम करते हैं एक बार पहला शूट। वाओ। तो फ्रेंड्स अब हमने कर लिया है इसको पूरा लोड। अब इसकी करते हैं रियल टेस्टिंग कि ये कैसा, मीन्स किसी को लगती तो नहीं है या किसी को नहीं, मीन्स अगर हम हिट करते तो लगती तो नहीं है। तो अब हम जा रहे हैं एडिटिंग रूम में, मीन्स जो हमारा फोटोशूट रूम है, तो वहाँ पे जो एडिटिंग करते हैं हम उन पे ट्राई करते हैं। सो लेट्स गो। अब हम करते हैं काम तो करने दे यार। अरे सर मैं इसको टेस्ट कर रहा था और कुछ नहीं। मैं ही मिलाऊं? ज्यादा लगी क्या? नहीं लगी तो नहीं। क्या है ये नर्व गन है, इसकी तो अनबॉक्सिंग चल रही है। भाग ले अब तो।